ये कैसी तबाही है, ये कैसा दर्द का मंजर है। प्रकृति नाराज है हमसे, लगता है प्रकृति भी आज बेघर है। दक्षिण भारत के केरल में आज तबाही ने 350 से भी अधिक मानव जीवन समाप्त कर दिए हैं और हजारों लोग बेघर हो चुके हैं। हर तरफ बस जल भराव, पानी में डूबते घर और डूबता स्थानीय लोगों का जीवन। सरकार पूर्ण रूप से राहत कार्य में लगी है। इनके रिश्ते घावों में आप भी मरहम बन सकते हैं। ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि यह आपदा जल्द से जल्द टल जाए। आप अपना कृतज्ञ सहयोग केरल रिलीफ फंड में और प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष में ऑनलाइन जमा करा सकते हैं। आइए इंसानियत का रिश्ता निभाते हैं, इनकी मदद करते हैं। ईश्वर कृपा करें।